गाइस इधर से देखें कि मौसम साफ़ हो चुका है और इधर से देखें तो बहुत ही डरावना लग रहा है और बादलों के गरजने की आवाज़ भी आ रही है। लगता तो है बारिश आ जाएगी। बस इनका काम सिमट जाएगा। ये भी भूसा वगैरह और दाने वगैरह घर लेकर जा रहे हैं। अल्लाह खैर करेगा। बादल तो बहुत ही ख़तरनाक लग रहे हैं और तेज़ बारिश वाले लग रहे हैं।